अब डॉक्टर्स के पास जाने से पहले ही आपकी खांसी बताएगी कि फेफड़े कितने स्वस्थ हैं। दरअसल कर्नाटक के एक स्टार्टअप ने एआई बेस्ड मोबाइल ऐप श्वास तैयार किया है, जिसे एम्स दिल्ली से मान्यता भी मिल गई है। यह ऐप स्मार्टफोन के माइक्रोफोन से आपकी खांसी की आवाज रिकॉर्ड करता है और कुछ ही मिनटों में उसके पैटर्न का विश्लेषण करके बताता है कि अस्थमा या फेफड़ों से जुड़ी किसी बीमारी के संकेत हैं या नहीं। आपको बता दें कि पिछले साल 460 लोगों पर हुए परीक्षण में यह करीब 90% तक सटीक पाया गया। खास बात यह है कि जहां महंगे टेस्टिंग उपकरण उपलब्ध नहीं है, वहां सिर्फ एक स्मार्टफोन से शुरुआती स्क्रीनिंग संभव हो सकती है। यानी टेक्नोलॉजी अब हेल्थ केयर को गांव-गांव तक पहुंचाने की दिशा में एक बड़ा कदम उठाती हुई नजर आ रही है।